दोनु चीजे माने जा सकता है इसमें कोई दिकत नहीं है अगर मान लीजे चुनाव ही मजबूरी है और यह सही समय है तो चाहें वो हम हो चाहें उनकी अपनी सोच हो मकसद जो था वो मकसद कामयाब हो गया और उसी मकसद पर हमें रहना भी चाहिए अब हम मीडिया कर्मी अपनाया है क्योंकि चुनाव आ रहे हैं क्या चुनाव में जीत के लिए जोति सिंग को अपनाया है पावरिश्टार पवन सिंग ने यह सवाल हर किसी के मन में घूम रहा होगा आ रहा होगा सब लोग सोच रहे होंगे कि हो सकता है चुनाव में जीतने के लिए पावरिश् पाथ रख लिए हैं तो हो सकता है कहीं न कहीं चुनाओ ही इसका कारण हो अब आईए ऐसे में हम आपको इस बारे में जानकारी देते हैं कि क्या सच में पावरिस्टार पवन सिंग ने चुनाओ को लेकर जोती सिंग को अपनाया है या फिर कोई और बात है सबसे पहले वीना म वही सक्स हैं जिनोंने जोती और पवन को एक करने के लिए जमीन असमान एक कर दिया था वो लगतार जोती पवन को बोल रही थी समझा रही थी उनको एक दूसरे से मिलाने के लिए रिक्वेस्ट कर रही थी और फाइनली इन दोनों को मिलाने में वो काम्याब होई अब बाल का खाल निकालना चाहिएं सिर्फ इतना ही नहीं। वीनामानवी ने मीडिया वालों से ये रिक्वेश्ट भी किया कि बाल का खाल ना निकाला जाए और सिर्फ अपने काम पर फोकस किया जाए। अब दोनों आगे खुशहाल रहेंगे, नहीं रहेंगे, ये तो फ्यूचर की बात है, लेकर फिलहाल के लिए दोनों एक साथ हो गए हैं और एक दुसरे का हाथ थाम लिये हैं और अपने सारे गिले सिक्वे मिटा दिये हैं। तो वीना मानवी के बातों से आपको क्या लगा क्या आप भी कन्फ्यूज हो रहे हैं कि वीना मानवी ने ये क्या कहा है चुनाव के लिए अपनाया है या प्यार के लिए अपनाया है आखिर किस लिए पवन सिंग ने अपनाया है तो अब ये जवाब तो पवन सिंग ही दे सक अब इसी से सबी को पता चल गया कि मियाव Pikachu एक हो चुके हैं और दोनों के सारे तकरार खत्म हो चुके हैं अब इसी में जो पवन और जोती को अलग करना चाहते थे उन लोगों के लिए ये बोरी ख़बर है और जो लोगें करना चाहते थे उनके लिए ये अच्छी खबर है वेल इस वीडियो पर आपके क्या राह है क्या आपको लगता है कि चुनाओ के लिए जोती को पवंजी ने अपनाया या फिर पवंजी जोती से वाकई में गिले सिक्वे मिटा कर अपने रिस्ते को एक मौका देना चाहते थे इसलिए अपनाया जो भी आपके राय हो हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं और इस तरह के तमाम लेटेस्ट अपडेट्स से जुड़े रहने के लिए हमारे यूटूब चानल करार अन्यूस डेन नाइट को सब्सक्राइब करना ना भूलें झाल